तो पैसे तो अपने जिंदगी में कभी ना कभी यूज किए होंगे, लेकिन क्या होगा वही पैसा के ऊपर लिक्विड नाइट्रोजन डाल दिया या चलने लायक रहेगा या जल जाएगा, क्या होगा चलिए आज देखते हैं। तो आप लोग देख सकते हो बर्तन में हमने पैसा रख दिया और उसका ऊपर लिक्विड नाइट्रोजन डाल देते हैं तो ऐसा कुछ गैस जैसा निकलता है, आप लोग देख सकते हो। और थोड़ी समय जाने के बाद पैसे के साथ कुछ ऐसा होता है जिससे देखने पर कभी भी यकीन नहीं कर पाओगे। लेकिन उससे पहले अगर आप मेरी तरह महादेव जी की सच्चे भक्त हो तो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दो और जो कमेंट में हर हर महादेव लिखेगा महादेव उनको हमेशा खुश रखना। दोस्तों आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं ये जो पैसा यूज हो रहा है बिल्कुल नकली पैसा है, हमारा असली पैसा नहीं है। दोस्तों पैसा को डुबाए रखते बहुत टाइम हो गया, चलिए अब देखते हैं पैसा कागज में है या दूसरा कुछ बदल गया। तो आप लोग देख पा रहे होंगे जैसे पैसे को लेकर हाथ में रगड़ने लगता है तो ऐसा टुकड़ा टुकड़ा बन जाता है। दोस्तों कमेंट करके बताओ आप ऐसा एक्सपेरिमेंट कभी देखा या नहीं।